अगर आप ये 4 काम रोज करें तो आपकी बिल्ली आपसे हमेशा प्यार करेगी और आपको अपनी फैमिली की तरह ट्रीट करेगी। और आखिरी वाला तो सभी कैट लवर्स को जानना चाहिए। नंबर 1, नरमी से मसाज करें। अपनी बिल्ली की कमर पर हल्का सा मसाज करें, सर पर नरमी से हाथ फेरें। जब बिल्ली आंखें बंद कर लेती है तो समझ जाएं कि ये उसके प्यार का सबसे बड़ा इशारा है। नंबर 2, बिल्ली को कार्डबोर्ड बॉक्स दें। बिल्लियां बॉक्स देखकर पागल हो जाती हैं। उनके लिए ये सिर्फ एक बॉक्स नहीं, एक छोटी सी दुनिया है जहां वे सुरक्षित और बहुत खुश महसूस करती हैं। नंबर 3, बिल्ली के साथ क्वालिटी टाइम बिताएं। उसके साथ खेलें, उसे खाना खिलाएं और अगर आपकी